नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल ऑल इंडिया जॉब 0.2 के यूट्यूब प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो आज हम बात करने वाले हैं, जो आपका कल फिजिकल हुआ, कल फिजिकल और जो आपका ये टाइपिंग टेस्ट हुआ, इसकी पूरी डिटेल में विद कॉल रिकॉर्डिंग में आपको सुनाने वाला हूँ कि 500 में से मात्र एक बंदा पास हुआ है। आप सोच सकते हैं कितना टफ टाइपिंग टेस्ट हो रहा है, तो आप देख लीजिए, उस कॉल रिकॉर्डिंग को जरूर सुनिए। उससे पहले मैं बताना चाहूँगा आपको, डेली अपडेट पाने के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इसी चैनल के ऊपर आसाम राइफल से रिलेटेड पल पल की अपडेट आपको मिलती रहती है। प्रत्येक सेंटर की डेली, एक सेंटर की आपको डेली अपडेट मिलती रहेगी। तो प्लीज़ आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो, वीडियो को लाइक जरूर कर दो। और एक बात और बता दूं, जिस बच्चे ने अभी तक क्लासेस स्टार्ट नहीं, क्लासेस स्टार्ट कर दो। आपको सुबह 6 AM पर डेली आपकी मैथ की क्लास चलती है। 8 AM पर आपकी डेली रीजनिंग की क्लास चलती है। साथ साथ में बता दूं आपको, शाम को 8 PM पर आपकी जीके एंड जीएस की क्लास चलती है। ठीक है, इन सब की आपकी क्लासेस चलती रहती है। एक बात और बताना चाहूँगा, जिस बच्चे को यदि ट्रेड की क्वेश्चन चाहिए, ट्रेड की क्वेश्चन चाहिए, उस बच्चे के लिए मात्र आपको नॉर्मल शुल्क में, इतना शुल्क में है कि आप सोच भी नहीं सकते, इतना नॉर्मली शुल्क में मैं आपके लिए ट्रेड की क्वेश्चन लेकर आने वाला हूँ। तो ट्रेड की क्वेश्चन विथ आपको पीडीएफ, आपको पूरी की पूरी पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में देने वाला हूँ। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। पीडीएफ आपको देखो कुक की मिल जाएगी, सफाई कर्मचारी की मिल जाएगी, सफाई कर्मचारी की मिल जाएगी। साथ साथ में आपको बता दूं, एक कलरक वाला तो कंप्यूटर के क्वेश्चन है ना, वो भी आपको मिल जाएंगे। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी यूट्यूब चैनल के सब कुछ आपको दे दूंगा। आपको बता दूं, नॉर्मली आपको बिल्कुल आप ये सोच भी नहीं सकते, एक मतलब दो 2 मिनट में आप जितना खर्च करते हो ना, उससे भी कम पैसे में आपको मैं पीडीएफ देने वाला हूँ। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को शेयर करेंगे, वीडियो को शेयर करने के साथ साथ लाइक जरूर करेंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं विद कॉल रिकॉर्डिंग में आपको सुनाता हूँ। चलते कॉल रिकॉर्डिंग के ऊपर आपकी। हाँ भाई, हेलो। अभी बताओ आप। हाँ सर। अभी बताओ, हाँ सर। बताओ क्या पूछ रहे थे आप। एग्जाम के बारे में पूछ रहे हैं सर। एग्जाम में सर सिलेबस क्या क्या सर, यही पूछ रहे हैं सर। आपका टाइपिंग और वो हो गया? यस सर। बहुत बहुत बधाई पहले तो आपको। थैंक यू सर। और कितने बच्चे थे ये बताओ, मेरे को पूरा प्रोसेस बता दो 1 मिनट, ताकि मैं बच्चों को बता सकूँ। और सर मतलब 500 बंदे सर दौड़े सर। 500 का बैच फर्स्ट। बना? यस सर। हाँ। उसमें सर करीबन लगता है वही 4 से 8 बंदे क्वालिफाई हुआ टाइपिंग तक में सर। नहीं, आपने रेस कितने ने क्वालिफाई की? 500 में से 300 रेस क्वालिफाई किया। 300? यस सर। ग्राउंड कैसा है? ग्राउंड सर हार्ड है सर, डिफू का सर। हार्ड है? यस सर, थोड़ा सा ऊंचा नीचा अप ऊंचा अप नीचा डाउन सर। कितने अप डाउन है लगभग? करीबन सर वही 150 से 200 मीटर आते आते ना सर, हाँ। आप असर हो जाता है। अच्छा। हाँ, 150 से 200 मीटर के अंतराल पर अप डाउन हो जाता है। आपका टाइम कितना लगता था? मेरा सर टाइमिंग वही 21 से 22 के बीच लगा दिए, हो गया सर। हो गया थे? अच्छा। यस। अब आपका जैसे मान लो आपका आज आपका वो हो गया, फिजिकल हो गया? आज नहीं सर, 11 तारीख को था सर नहीं, डेट। वो हाँ 11 तारीख को था, तो वैसे बता रहा हूँ मैं आपको, जैसे 11 तारीख को आपका फिजिकल हो गया, तो 11 तारीख को फिजिकल के बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हुआ? हाँ सर, उसी दिन हो गया था सर। क्या क्या उसमें आरटीपीसीआर रिपोर्ट का क्या? यस सर, वो भी करवा लिए थे। तो वो 72 घंटे पुरानी थी या कैसे? गुवाहाटी में करवाते सर, 72 घंटा से पहले था सर। अच्छा, रात वैसे को वैसे नहीं चल रही है क्या कि 72 घंटे से पहले होगी, हो तो नहीं चल रही है? हाँ, 72 घंटे से पहले हो तो वो चल रही है, उसी का मान्य है। उसके बाद मान उसका नहीं है सर। अच्छा। और कोविड-19 वो जो कोवैक्सीन लगी है, उसका कोई दिक्कत प्रॉब्लम थोड़ी है? उसका मांग तो नहीं है सर, लेकिन अगर जो होगा तो अटैच कर लेना चाहिए। अच्छा अच्छा। और डॉक्यूमेंट्स में 10th 12th और आपका सेंटर का जाति मांग रही है, स्टेट का? सेंट्रल वाला जाती वहाँ था सर, खोज रहा था सर। सेंटर का? यस सर। अच्छा, जैसे और और हाँ बताओ। मैट्रिक का जो मार्कशीट है ना, हाँ हाँ। उसके साथ में मैट्रिक का जो सर्टिफिकेट होगा वो खोज रहा था सर। अच्छा अच्छा। इंटर वाला अगर नहीं भी होगा ना तो चलेगा, क्योंकि वहाँ बोल देंगे ना कि 2-3 साल के बाद आएगा तो वहाँ ले लेता है। अच्छा चलो, कोई बात नहीं। अच्छा, एक बात और बताओ, जैसे आपको फिर दूसरे दिन बुलाएगा टेस्ट, वो टाइपिंग टेस्ट के लिए? नो सर, उसी दिन हो गया, फर्स्ट बंदा हम ही निकले थे सर ना सर। अच्छा, फर्स्ट बैच में आप ही थे? यस सर, और फर्स्ट वाले 500 में से खाली लगता है मेरा ही हुआ था। अच्छा, तो फर्स्ट में आप ही आए हैं? यस सर। तो आप कितने बच्चे पास हुए 300 में से? 300 में से वही हम खाली में से एक हुआ। कितना?
एक। 300 में से एक बच्चे पास हो आप यस सर। टाइपिंग टेस्ट से? यस सर। उसके बाद दूसरे मतलब कि दूसरा राउंड हुआ ना सर, हाँ हाँ। उसमें से 500 में से 2-4 गो निकला। अच्छा, 2-4 को निकला। हाँ। तो यार बड़ा हार्ड हो रहा है टाइपिंग टेस्ट। पेपर पे हो लेकिन रहा है कि कैसे ऐसे लाइन चल रही है? सॉफ्टवेयर पर हो रहा है सर। सॉफ्टवेयर पे हो रही यस सर, पैराग्राफ है? दिया जाता है। अच्छा अच्छा। बस सिस्टम को देख कर, मॉनिटर में देख कर मारते रहना है। अच्छा अच्छा। चलो कोई ना। हम्म, यहाँ कितनी स्पीड आती थी आपकी? घर पर यही 55 आता था सर, वहाँ पर 48.70, 50 लगवा गया है। अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया यार। चलो अब आपको मतलब रिटर्न के लिए पूछना है ना? यस सर, रिटेन के बारे में हमको कुछ मालूम नहीं। जानते हैं सर कंफ्यूज हम कहाँ पर हैं। हाँ के लिए स्टार्ट किया, हाँ और फिर जहाँ हम लोग को कंप्लीट रनिंग हो गया फिनिशिंग पॉइंट पर, हाँ हाँ। फिनिशिंग मारने के बाद वहाँ पर सब लोगों को बैठा दिया गया। अच्छा। और फिर वो जो ट्रक था ना, हाँ हाँ। वो ट्रक वहाँ पर पहुंचा हुआ था, और फौजी भाई लोग जो थे उस सबका बैग नीचे उतार कर लाइन बाय लाइन में रख दिया गया था। अच्छा अच्छा। और उसके बाद फिर बोला गया कि 200 बंदे तो बाहर हो गया, 300 बचा। हाँ हाँ। फिर बोला कि जिनका जिनका बैग है 1 मिनट का समय देता हूँ, जल्दी से खोज के आओ। अच्छा तो सब लोग दौड़ के गए, अपना अपना बैग सब खोज के लाए, फिर जहाँ बैठे हुए थे वहीं पर फिर बैठा लिया गया। अच्छा। तब 20-20 का लाइन लगाया था। हाँ। तब 20-20 करके फिर अंदर ले गया पीएसटी के लिए, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। अच्छा। हाँ, फिर वहाँ किया, उसका फिर लगले पीएसटी हुआ। हाँ और फिर पीएसटी के बाद टोकन दे दिया कि इसका हाँ। पीएसटी हो गया है, आगे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। अच्छा। हाँ, टोकन लेकर गया डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। हाँ तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद उस पर 4 गो फॉर्म दिया था। हाँ। तो 4 फॉर्म में वही फिल करना था, और फिर उस पर फोटो चिपकाना था 2। हम्म। तो फिर अंदर ले गया टाइपिंग के लिए। हम्म। तो टाइपिंग के लिए ले गया, उसके बाद फिर जब टाइपिंग क्वालिफाई कर गया, हाँ। तो फिर 2-2 फोटो लिया। अच्छा। हाँ, एक वो अपने पास रखा, और एक में अति कॉल लेटर बनाकर हमको दिया। कॉल लेटर बना तुरंत दे दिया ना? यस सर, वहीं पर कहा 5 मिनट बैठो, हम तुम्हारा काम करके आते हैं। अच्छा अच्छा। तो वो लोग बहुत एक्टिव थे सर, बहुत एक्टिव थे वो लोग। तभी तो फास्ट प्रोसेस हो रहा ना यार ये। हाँ, बहुत फास्ट कर रहे थे सर। बहुत लेकिन बढ़िया। फिर भी हमको, हम सर 10-11 बजे बैठा दिया हमको फास्ट प्रोसेस करवा कर, क्योंकि फर्स्ट बंदा हम ही थे। अच्छा अच्छा। और उसके बाद बोला कि 10 तुम ना क्वालिफाई 10-20 बंदा पूरेगा ना तो बाहर निकाल देंगे। अच्छा उन लोग का इंतजार में 2 बजा दिया। अच्छा। और 2 बजे तक बैठा, कोई भी नहीं किया। हम्म। फिर अकेले हार फाड़ के बाहर हमको जाना पड़ा। हम बोले कि सर हमको बिहार जाना है, 3 बजे ट्रेन है। अच्छा अच्छा। तब बोला कि रुको ना, देखो किन्हीं का एक तो हो नहीं रहा है, तुम्हारा हो गया तो भी आ रहे हो। हाँ। तो हम लोग सर सुबह से भूखे हैं अंदर में सर। वही फल लेकर गए थे, 2-4 गो एप्पल था। अच्छा, अंदर कैंटीन नहीं है क्या? कैंटीन था सर, तब वही समोसा मिल रहा, पाव रोटी होता है ना, वो सब मिल रहा, वो सबसे का होने वाला है सर। सही है। अब बाहर से वही 2 अंडा खा लिया था सर। अच्छा चलो लाइन में कोई। बहुत लाइन में लगे थे। बहुत बहुत बढ़िया बात यार, आप पास हुए। 400, 450, 500 चक्कर करके एंट्री कराने लगा। अच्छा अच्छा।